हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने iQOO Neo 6 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप जो है अपने स्पीकर की प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं। आपके स्पीकर में से मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है या फिर बहुत ही कम आती है, तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो आपको करना क्या है कि आपके मोबाइल फ़ोन का जो स्पीकर होता है ना, नीचे की साइड में, ये नीचे की साइड होता है और ये जो ऊपर की साइड में मोबाइल फ़ोन के सबसे ऊपर स्पीकर होता है, इन दोनों को आपको अच्छे से साफ़ कर लेना है। ठीक है, हल्के हाथों से साफ़ करना है। ज़्यादा ताकत लगाएंगे ना, दबाव डालेंगे तो अंदर के पार्टिकल इसके स्पीकर के डैमेज हो सकते हैं, जिससे आपका स्पीकर बिल्कुल ही खराब हो सकता है। ठीक है, तो यहाँ पर जो है हल्के हाथों से स्पीकर साफ कर लेना, जिससे आपके स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ बातों का और ध्यान रखना है। देखिए, आपको जो है ना, सबसे पहले तो यहाँ पे कंफर्मेशन कर लेनी है कि आपका मोबाइल फ़ोन का ही कि ब्लूटूथ जो मोड ऑन है, और ब्लूटूथ मोड ऑन होने के बाद आपका ब्लूटूथ जो है किसी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड तो नहीं है। ऐसा कई बार होता है ना कि हमारा ब्लूटूथ डिवाइस किसी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होता है ना, तो हमारे मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। ठीक है ना, इस बात का ध्यान रखना है, ब्लूटूथ ऑफ कर देना है। और यहाँ पर आपको एक बात और ध्यान रखनी है कि आपका मोबाइल फ़ोन अगर साइलेंट मोड पर एक्टिवेट है या वाइब्रेट मोड पर एक्टिवेट है, तो साइलेंट मोड को आपको बंद कर देना है। साइलेंट या वाइब्रेट मोड जो भी है, आपको इसे बंद कर देना है। देखिए, अगर आपको स्टेटस बार में साइलेंट मोड नहीं मिलता है, तो आपको मोबाइल फ़ोन के साइड में जो वॉल्यूम बटन दबाएंगे ना, तो आपका इस तरीके से ही आएगा। अगर आपका ये इस तरीके से बेल पे क्रॉस लगा हुआ है, तो इस क्रॉस को हटा देना है टैप करके। ठीक है, तो यहाँ पर जो है ना, कई बार ऐसा होता है कि हमारा मोबाइल फोन साइलेंट होता है, जिसकी वजह से मोबाइल फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। अब दोस्तों, एक चीज़ और चेक करनी है कि आपको मोबाइल फोन का DND ये वाला, यानी कि डू नॉट डिस्टर्ब चालू तो नहीं है। ठीक है, इसे अगर चालू हो तो इसे ऑफ कर देना है। अगर आपको स्टेटस बार में सेटिंग नहीं मिलती है DND की, तो आपको अपने मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है और आपको यहाँ पर जो है ना, ये ऑप्शन मिल जाएगा, ये साउंड एंड वाइब्रेशन का, इसे सेलेक्ट करना है। ठीक है, अब यहाँ पर आपको इस पेज में नीचे की साइड ये ऑप्शन मिलेगा, ये डू नॉट डिस्टर्ब का। ठीक है, डू नॉट डिस्टर्ब के इस पेज में अगर आपको डू नॉट डिस्टर्ब इस ऑप्शन के सामने वाला बटन ऑन है, तो इसे आपको ऑफ कर देना है। ठीक है, डू नॉट डिस्टर्ब को बंद करने के मैंने आपको दो तरीके बता दिए, एक तो स्टेटस बार में से और दूसरा ये सेटिंग के जरिए। ठीक है, कई बार ऐसा होता है ना, डू नॉट डिस्टर्ब हमारा ऑन रह जाता है, जिसकी वजह से हमारे मोबाइल फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। ठीक है ना, और दोस्तों यहाँ पर जो आपको एक बात का और ध्यान रखना है कि आपको यहाँ पर आपका चेक करना है कि आपका एयरप्लेन मोड भी आपका बंद होना चाहिए। ठीक है, एयरप्लेन मोड जो है चालू रहने से भी हमारे मोबाइल फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती। ठीक है ना, एयरप्लेन मोड भी आपका बंद होना चाहिए। अब दोस्तों, यहाँ पर जो आपको कुछ मैं प्रोसेस आपको बताया था, वो भी आपको फॉलो कर लेने हैं। देखिए, आपको जो है ना, अपने मोबाइल फोन का एक बार जो है रीस्टार्ट कर देना है। रीस्टार्ट कैसे करेंगे? देखिए, मोबाइल फोन के साइड में जो पावर बटन होता है, इसे आप उंगली से दबा के रखेंगे ना, तो स्क्रीन के सामने एक पेज ओपन होगा छोटा सा। ठीक है, इस तरीके का, इसमें रीस्टार्ट का एक ऑप्शन मिल जाएगा। रीस्टार्ट पे आपको टैप करना है। इससे क्या होगा कि आपका मोबाइल फोन जो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से क्या होता है कि हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में और कोई कमी आ जाती है ना, तो वो दूर हो जाती है कमी रीस्टार्ट करने से। कमी क्या हो सकती है? देखिए, मोबाइल फोन हैंग करता है, स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम होती है, ऐसी बहुत सी प्रॉब्लम जो है रीस्टार्ट करने से सॉल्व हो जाती है। ठीक है, रीस्टार्ट जरूर कर लीजिए। इसके बाद दोस्तों, आपको अगला प्रोसेस यहाँ पे करना क्या है कि आपको अपने मोबाइल फोन का सिस्टम यहाँ पे चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। कई बार ऐसा होता है ना कि हमारे मोबाइल फोन में सिस्टम का अपडेट आता है, लेकिन हम उसे अपडेट नहीं करते, जिसकी वजह से हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ कमियां आने लग जाती है। तो आपके मोबाइल फोन का सिस्टम अपडेट आपको कैसे चेक करना है या नहीं, ये आपको सबसे पहले तो इंटरनेट आपको चालू रखना है अपने फोन का। ठीक है, इंटरनेट चालू रखना है। इसके बाद आपको मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको जो है ना, नीचे की साइड आना है। ठीक है, नीचे की साइड आपको ये ऑप्शन मिल जाएगा सिस्टम अपडेट का। सिस्टम अपडेट पे सिलेक्ट करना है आपको। ठीक है, तो सिस्टम अपडेट का ये पेज आएगा। इस पेज में अगर आपको कोई भी अपडेट का बटन या ऑप्शन नजर आता है, तो उसे आपको अपडेट पे टैप कर देना है। इससे क्या होगा कि आपका मोबाइल फोन का सिस्टम अपडेट होने लग जाएगा। अपडेट होने में 5 से 10 मिनट, आधा घंटा भी लग सकता है। तो आपको अपडेट का प्रोसीजर जो है ना, पूरा कंप्लीट होने देना है। तो जैसे आपका सिस्टम अपडेट हो जाएगा, तो आपके स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। यहाँ पर दोस्तों, जितने प्रोसेस मैंने आपको बताए हैं, सारे प्रोसेस आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिएगा, तो आपके स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। अगर ये सारे प्रोसेस करने के बाद भी अगर इस प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है, तो एक लास्ट ऑप्शन बचता है। आपको करना क्या, आपका मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना, वहां पर आपको चले जाना है, अपने मोबाइल फोन को दिखा देना है कि भाई मेरे मोबाइल फोन के स्पीकर में साउंड की आवाज़ नहीं आ रही है। वो आपकी प्रॉब्लम जो है सॉल्व कर देंगे, क्योंकि हो सकता है कि आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर में कोई दिक्कत हो सकती है, जिसकी वजह से स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम नहीं आ रही है। अगर हार्डवेयर में कोई दिक्कत है ना, तो आपकी वो प्रॉब्लम सॉल्व कर देंगे सर्विस सेंटर वाले। ठीक है ना, आपका जो मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर होगा।